नमस्कार दोस्तों, मैं तौसीफ खान आपका स्वागत करना चाहता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ऑल इन वन में। आज हम जीएस के कुछ क्वेश्चन कवर करेंगे जो हर एग्ज़ाम के लिए अति महत्वपूर्ण हैं और बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं, तैयार हो जाइए आप लोग। फर्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा की पहली बैठक किस वर्ष हुई थी? तो संविधान सभा की पहली बैठक दोस्तों 9 दिसंबर 1946 में हुई थी, जिसके अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सचिदानंद सिन्हा चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में प्रथम विरोधी दल के नेता कौन थे? राज्यसभा में प्रथम विरोधी दल के नेता कमलापति त्रिपाठी जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमर्त्य सेन भारत रत्न से किस वर्ष सम्मानित किए गए? तो यह भारत रत्न से 1999 में सम्मानित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जादू टोना का उल्लेख किस वर्ष में मिलता है? जादू टोना का उल्लेख किस वेद में मिलता है? अर्थवेद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के लिए निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी निर्धारित की गई? तो राष्ट्रपति निर्वाचन के लिए दोस्तों न्यूनतम आयु सीमा 35 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों कैंसर के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुनैन किस पेड़ से प्राप्त होती है? तो कुनैन सिनकोना से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री को ब्रह आकाश किस रंग का दिखता है? अंतरिक्ष यात्री को ब्रह आकाश काला रंग का दिखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वांडीवास का युद्ध किस वर्ष हुआ था? वांडीवास का युद्ध 1760 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? तो समाचार पत्रों को मुक्तिदाता चार्ल्स मेटाकाफ को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया? 2014 में। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। चलैया समिति का संबंध किससे है? तो चलैया समिति का संबंध कर बंटवारे से है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, राष्ट्रीय राजमार्ग 7 किन दो शहरों को जोड़ता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग 7 दोस्तों वाराणसी से लेकर कन्याकुमारी को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम संवतों और शक संवतों में कितने वर्ष का अंतर होता है? विक्रम संवतों और शक संवतों में 136 वर्ष का अंतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो सबसे कठोरतम पदार्थ हीरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विष्णुपद मंदिर किस नदी के तट पर अवस्थित है? तो विष्णुपद मंदिर फल्गु नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों ब्लड ग्रुप की खोज किसने की? तो ब्लड ग्रुप की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रोजगार समाचार का प्रकाशन किस मंत्रालय द्वारा होता है? रोजगार समाचार का प्रकाशन किस मंत्रालय द्वारा होता है? तो यह सूचना प्रसारण मंत्रालय द्वारा होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, सावक किस देश की गुप्तचर संस्था है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सावक ईरान की गुप्तचर संस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, स्टोरेज बैटरी में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो स्टोरेज बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सत्यजीत रे को किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो सत्यजीत रे को 1997 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, दिया सलाई में कौन सा फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है? तो दिया सलाई में लाल फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव मस्तिष्क का औसतन वजन है? मानव मस्तिष्क का औसतन वजन 1400 ग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या दोस्तों 18 है। लाल बहादुर शास्त्री को भारत रत्न से किस वर्ष सम्मानित किया गया? तो दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री को भारत रत्न से
1966 में सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राज्यसभा का विघटन कब होता है? तो राज्यसभा का विघटन कभी नहीं होता है दोस्तों, यह एक अस्थाई सदन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष थी? दोस्तों ये बहुत बड़ी घटना थी जो हमारे देश में, यह घटना 3 दिसंबर 1984 ईस्वी में हुई थी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, मैग्नेटाइट किस धातु का अयस्क है? तो यह लोहे का अयस्क है। दोस्तों नेक्स्ट, आलू किसका एक प्रकार है? तो आलू तने का एक प्रकार है। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को किसने खोजा था? तो दोस्तों विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को ऑस्ट्रेड ने खोजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, खान अब्दुल गफ्फार खां को किस वर्ष भारत रत्न दिया गया? तो खान अब्दुल गफ्फार को 1987 में भारत रत्न दिया गया। दोस्तों राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष लागू किया था? दोस्तों राष्ट्रीय कृषि बीमा 1999 में लागू किया गया। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कोयम्बटूर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों चलते हैं, मदर टेरेसा को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया? तो दोस्तों मदर टेरेसा को भारत रत्न 1980 में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कितने डिग्री सेल्सियस को परम शून्य तापमान कहा जाता है? तो दोस्तों -273 डिग्री सेल्सियस को परम शून्य तापमान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारनाथ में किस शासक का स्तंभ है? तो दोस्तों सारनाथ में अशोक का स्तंभ है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में का पदेन सभापति कौन होता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। राज्यसभा में के पदेन सभापति उपराष्ट्रपति होता है, हमेशा ही उसके पदेन सभापति उपराष्ट्रपति होगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, नेशनल मंडेला को किस वर्ष भारत रत्न दिया गया? तो दोस्तों नेशनल मंडेला को 1990 में भारत रत्न दिया गया। लास्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों चलते हैं, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इसी के साथ ये वीडियो दोस्तों समाप्त होता है। अगर वीडियो अच्छे लगे हों तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।